हेलो और वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं गूगल टेक्निकल और मेरा नाम है अंकित कुमार। मैं आज आप लोगों को बताऊंगा कि अपने नाम का रिंगटोन कैसे बनाते हैं। तो मैं ऐसे ऐसे रोज टेक्निकल एप्लीकेशन के बारे में लाइक करता हूं। अगर जो आपको इस प्रकार का कुछ वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल के आइकन को बजा दे। बेल के आइकन को बजाने से होता है कि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो हम वीडियो को बहुत शॉर्ट में बहुत अच्छे से बनाने की कोशिश करते हैं, इसलिए हम वीडियो को जल्द से शुरू करते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाना होगा और प्ले स्टोर में जाने के बाद एक एप्लीकेशन सर्च मारना है, माई नेम रिंगटोन मार्क ऐप। ठीक है, तो ये देख रहे हैं माई नेम रिंगटोन मार्क ऐप। ठीक है, ये वाला एप्लीकेशन हम लोग सर्च मारे, दिख रहे हैं तीसरा ऑप्शन जो दिखा रहे हैं आपको, इसका हम आपको आइकन दिखा देते हैं। तीसरा ऑप्शन को आपको ओपन करना है। ठीक है, चलिए हम ओपन करके भी आपको दिखा देते हैं। देखिए क्रिएट रिंगटोन पर क्लिक करना है। ठीक है, क्रिएट रिंगटोन पर क्लिक करने के बाद आपका डाटा कनेक्शन ऑफ कर देंगे। ये ऑफलाइन एप्लीकेशन है। ठीक है, डाटा कनेक्शन ऑफ करने के बाद देखिए यहाँ पे सर्च मार रहे हैं, यहाँ पे अपना भर देना है। देखिए सर्च मारने के बाद देखिए आपको यहाँ पर टाइप कर देना है जो भी आपको लिखना है। देखिए मैं लिखा हूँ हेलो गूगल टेक्निकल समवन कॉलिंग यू। इसे प्ले करके हम लोग देखते हैं। Hello Google Technical, someone calling you. आप देख सकते हैं किस प्रकार के बना है, हेलो गूगल टेक्निकल समवन कॉलिंग यू। ठीक है, इसको हम लोग फिर से Hello करें। Google Technical, someone calling you. ऐसे आप अपने नाम का बना दीजिएगा गाने में।